हेलो नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको सर्दी खांसी के बारे में एक बेहतरीन दवा के बारे में बताने जा रहा हूं, जो बहुत एक अच्छी दवा है। सबसे पहले टैबलेट की बात करें तो पावर मेंटेन 625 mg या आप एगोमेंटिन 625 mg ले सकते हैं, जिसमें अमोक्सिसिलिन पोटेशियम क्लेवोलिनेट 625 mg होता है। इसमें कंपोजिशन की बात करें तो एमोक्सिसिलिन 500 mg, क्लेवोलिनिक एसिड 125 mg होता है। और इसको डोज की बात करें तो आपको सुबह शाम एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद लेना होता है, और साथ में आपको एक दूसरी टैबलेट की ज़रूरत पड़ेगी, जिसका नाम है वराइस कोल्ड एंड फ्लू, जिसमें सिक्लोफेनिक, पैरासीटामोल, फेनाइडेफ्रिन, सिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड एंड कैफीन टैबलेट होता है। यह कोल्ड एंड फ्लू के लिए सर्दी खांसी में अच्छा रिजल्ट मिलता है। इसकी डोज की बात करें तो आपको सुबह शाम एक एक टैबलेट खाना खाने के बाद लेना होता है, और साथ में इसके साथ में हम एक टैबलेट और देंगे, जिसका नाम है फेंसिल्डिल LM, जिसमें कंपोजिशन की बात करें तो मोन्टेलोकास्ट सोडियम एंड लिवोसिट्रीजिन हाइड्रोक्लोराइड होता है। इसमें मोन्टेलोकास्ट 10 mg, लिवोसिट्रीजिन 5 mg होता है। एंटी एलर्जिक ड्रग है। इसको सिर्फ रात में एक बार लेनी है। इसको लेने से थोड़ा सा नींद आती है, इसलिए डॉक्टर हमेशा इसको रात में प्रिस्क्राइब करते हैं। और इसके साथ में आपको एक टैबलेट और ज़रूरत पड़ेगी, रेबिटॉप DSR, जिस एक गैस की गोली होती है, क्योंकि कोई भी एंटीबायोटिक दवा लेने से पेट में गैस बनती है। इसके लिए हम रेबिटॉप DSR, रेबिप्राजोल सोडियम देते हैं। इसमें रेबिप्राजोल 20 mg एंड डोमप्रिडोन 30 mg होता है। यह दवा आपको खाली पेट खाना खाने से आधा घंटा पहले एक एक गोली सुबह शाम ले सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा गैस की समस्या नहीं होती है तो आप सुबह में सिर्फ खाली पेट एक टाइम ले सकते हैं। इससे मैं आपका सर्दी खांसी में 100% आराम मिल जाएगा, ये मेरा गारंटी है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। धन्यवाद।